पता है आज कौन सी डेट है? ऑफ कोर्स 14th February। और दिन कौन सा है? दिन स्पेशल वाला डे। कुछ ऐसा ही। ओके, वैलेंटाइंस डे। तो मेरी गिफ्ट कहाँ है? गिफ्ट तो नहीं लाया, और कुछ मांग लो। चलो ठीक है, गिफ्ट तो नहीं चाहिए, लेकिन कोई अच्छा वाला अरिजीत का गाना सुना दो। अच्छा वाला अरिजीत का गाना। ये न हो के भी करीब तू हमेशा पास था, कैसो जन्म भी देख लूं मैं तेरा रास्ता। न हो के भी करीब तू हमेशा पास था, कैसो जन्म भी देख लूं मैं तेरा रास्ता। जो भी है सब मेरा तेरे हवाले कर दिया, जिस्म का हर रुआ तेरे हवाले कर दिया।